अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं सब। उम्मीद करती हूँ सब ठीक होंगे। ये देखें, आज मैं आपको तरीका बताने लगी हूँ खांसी ख़त्म करने का। सिर्फ़ और सिर्फ ये दो चीज़ें आपके पास होनी चाहिए, ये काली मिर्च और ये शहद। इन दो चीज़ों से आपकी खांसी 10 मिनट के अंदर रफ़ा हो जाएगी। ये देखें, ये हम डालेंगे इसके अंदर काली मिर्चें अपनी चम्मच में, इतनी ढेर सारी, क्योंकि ये बड़ा इंसान है इसलिए ज़्यादा लेनी है। अगर कोई छोटा बच्चा होगा तो फिर थोड़ी लेनी है। अब हम डालेंगे इसके अंदर ये शहद। अब ये देखिए, हम इसमें ये लेंगे शहद, बिस्मिल्लाह, इसके अंदर डालेंगे और लेंगे शहद, इसके अंदर डालेंगे, इसको करेंगे मिक्स। उधर का लो बोला। चलें, ये देखें, अब इनको खांसी है और ये पेशेंट को हम देंगे। ये लो माफ़ी, चलो ये लो। अभी आपको उसके बाद रामा दिखाएं ज़रा, इसके अंदर थोड़ा सा और शहद में, थोड़ा सा और शहद खिला दो। ये ले।